मैं एक नुस्खा लेके आई हूँ खांसी और कफ के लिए। तो पुराने खांसी और बलगम से बचने के लिए यहाँ पे मैंने 1 चम्मच हल्दी पाउडर और मैं 1 चम्मच डालूँगी इसमें सौंठ और मैं 1 चम्मच डालूँगी अजवाइन और मैं इसमें डालूँगी और 1 इलायची और सबसे ख़ास चीज़ डालूँगी गुड़ और इसको मिक्स करूँगी। तो फ्रेंड, पुराने खांसी और कफ से आप परेशान हो गए हैं तो आप ऐसे ही बनाइए और इसको थोड़ा ठंडा होने के बाद आप इसको पीजिए तो आपका खांसी और बलगम दूर हो जाएगा। तो आप वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, क्योंकि हम आपको थैंक्स बोल सकें।